lovely. Happy Mother's Day to all the mothers out there. कल हमें emergency room जाना पड़ा रूडी को लेके. Third row. Sorry. जिसमें parent primary care taker है. Music चल रहा है अभी. Music session. सारे toys को बिखेर के. He started from there. और अभी यहाँ पे है. मैंने उसको दो बर्तन दे दी because he was getting bored of his usual toys. Good morning and a lovely happy Mother's Day to all the mothers out there and all the lovely ladies who play a pivotal nurturing role in someone's life. It's my first Mother's Day और मैं तो बहुत ही ज़्यादा excited हूँ. Honestly अभी तक बहुत ही surreal सा लगता है कि मैं मतलब I am a mother. Like hello, no. I've always felt very motherly because Simba हमारे life में काफी time से है since 2021. But after Rudy came, it felt like very real to me. But I'll be very honest. मुझे याद तक नहीं था. So what happened is मैं school गई थी ना, and I was doing lots of you know Mother's Day crafts with the kids. Like वो लोग cards बना रहे, gifts बना रहे. And I mean it never struck my mind until one teacher said, oh you know what, have a lovely weekend and happy first Mother's Day to you. And I legit looked around to check who she's talking to. क्योंकि मुझे बिल्कुल भी याद ही नहीं था that I am actually a mother and Mother's Day अभी for now obviously now it applies to me too. तो anyway from this excitement in the morning it takes me back to last night जब things were not as rosy as it is today. कल हमें emergency room जाना पड़ा रूडी को लेके. तो I'll give you a little bit of a backstory so you know what I'm talking about. So if you watched our previous video you would know that Rudy को थोड़ा cough and cold है. तो इसीलिए we were keeping him under a little bit of observation for the last couple of days. लेकिन last like the day before and yesterday उसका temperature इतना ज़्यादा बढ़ गया कि at 10 in the night we just decided that we need to call the emergency. Now, अभी यहाँ पे emergency में क्या होता है, you don't directly turn up at the clinic, आपको एक helpline में phone करना पड़ता है and then they assess from what you the information you give them कि आप whether you should go to the emergency right now or should you wait around a little bit see how your symptoms go. But the moment Supratik was on call with them, at the moment he said that yes, he's 11 months old and he has a temperature of about I think his was like around 39.5 or something. So उन्होंने immediately बोला कि just go to the closest emergency clinic that you have. हमारे लिए Fiona Stanley Hospital है, जो which is pretty much next to the place where he was born. तो हम लोग immediately गए. That was at 10 at night. हम लोग गए वहाँ पे and from the moment you go in, they do take your temperature or look for any other symptoms that might have arisen in that meantime. तो luckily because Rudy teething के लिए antibiotics ले ही रहा था, not antibiotics, sorry, just paracetamol, plain paracetamol ले ही रहा था. तो उसने the temperature was starting to come down a little bit but he was still looking really lethargic. उसकी आंखें लाल लाल थी and God it was the most horrible experience. I can tell you that now if you've had a sick kid आपको पता होगा how horribly helpless you feel when something happens. और जब ये बच्चा इतना छोटा है जो verbalize नहीं कर पाता कि how he's feeling वो और भी ज़्यादा बुरा लगता है. तो we took him to the emergency room. उसके बाद वो वहाँ पे थोड़ा जब once the paracetamol started kicking in वो इधर उधर देखने लगा घूमने लगा which was like it made us feel heaps better already. And then nurses would come in intervals में just to make sure that his temperature was going down or if it was going up then they would have intervened immediately. But because नॉर्मल पे था, वो स्टिल वेरी हॉट बट फिर भी मतलब बेरेबल में था. तो वी हैड टू वेट फॉर अनदर टू आवर्स. उसके बाद हम लोग उनके एक रूम में गए. इट्स जस्ट वन नॉट अ रूम एग्जैक्टली, इट्स जस्ट पार्टीशन एरियाज बेड पे. और भाई जैसे ही हम लोग बेड पे गए, रूटी को अच्छा
अचानक से ही हैड दिस बर्स्ट ऑफ एनर्जी एंड ही इज लाइक यू नो व्हाट आई एम गोना हैव द बेस्ट टाइम ऑफ माय लाइफ. माइंड यू अभी रात के शायद ऑलमोस्ट एक बजे सारे बच्चे रो रहे हैं या सो रहे हैं, मेरा बेटा यहाँ पे खेल रहा है और उसको बेड पे चढ़ना है, नर्सेस के टेबल्स पे चढ़ना, उसको सब करना है. मतलब ऑनेस्टली आई वॉज फीलिंग लाइक अ फेक, लाइक वी वर टॉकिंग एंड वी वर सेइंग कि वी माइट गेट किक्ड आउट बिकॉज दे माइट नॉट बिलीव अस कि इस बच्चे को बुखार है. एंड उसके बाद नर्स ने आके एक्चुअली रूडी को वो एक प्लेइंग क्यूब ऐसा कुछ दिया विच ही वॉज प्लेइंग अराउंड विद लिटिल बिट. तो एनी वे आई थिंक वी गॉट चेक्ड और उन्होंने कहा कि इट्स जस्ट अ वायरल इन्फेक्शन, यू नो उसको मेडिसिन दे के ही जस्ट हैज टू लेट हिज बॉडी डील विद इट, लाइक देयर इज नथिंग वी कैन डू, हम लोग कुछ नहीं कर सकते इस बारे में. तो विद दैट लाइक वी फेल्ट अ लिटिल बेटर बिकॉज ऑब्वियसली अगर कुछ होता तो दे वुड हैव गिवन अस सम सॉर्ट ऑफ एन डिफरेंट ट्रीटमेंट. बट ठीक है, तो उसके हम लोग 2 बजे वापस आए घर और सिम्बा तो बहुत ही ज्यादा परेशान था क्योंकि अचानक उठ के गए थे ना, तो वो बहुत परेशान हो गया था लेकिन इतना बेचारा इतना स्लीपी था डे पे अपने दोस्त के घर जा रहा है. तो ही वाज जस्ट सो स्लीपी कि एक बार उठ के आया, देखा ऑल 3 of us आर बैक और फिर वो वापस जाकर सो गया. व्हाट अ नाइट, टोटली व्हाट अ नाइट. हम लोग सोच रहे थे कि शुड वी शेयर दिस वीडियो एट ऑल बिकॉज हमारे लिए ये वीडियो टिल नाउ हैज ऑलवेज बीन अ वेरी हैप्पी प्लेस. तो हम सोचने लगे कि क्या ये शेयर करना चाहिए, क्या वीडियो लेना चाहिए सबसे पहले. तो हमने इनिशियली तो कोई वीडियो लिया नहीं बिकॉज दैट वाज द लास्ट ऑफ द प्रायोरिटी. लेकिन फिर जब थिंग्स स्टार्टेड टू गेट बेटर देन वी स्टार्टेड टेकिंग वीडियो, अरे ये तो वीडियो ले सकते हैं. दिस इज ऑल्सो एन अपडेट टू आवर पेरेंट्स हू वॉच दिस वीडियो, वो बहुत क्लोजली देखते हैं और हमें भी अच्छा लग रहा है कि वी आर एबल टू शेयर सच अ इम्पॉर्टेंट थिंग विद देम. और साथ ही में उज्जैनी वॉज वेरी रिलक्टेंट कि मदर्स डे सेलिब्रेट नहीं करते हैं, घर पे रहते हैं. कल हमें डॉक्टर के पास भी लेके जाना है. अगर आपने बहुत पहले के कोई वीडियो देखे होंगे तो हमने बताया था कि हमारा एक अपॉइंटमेंट है डॉक्टर के पास बिकॉज रूडी हैज़ रानी नोज. तो वी आर लुकिंग फॉरवर्ड टू द डॉक्टर एंड सी वॉट ही हैज़ टू से. बट हैविंग सेड दैट, मैंने उज्जैनी को फोर्स किया है. हमारे दोस्त है वैशाली हु हैज़ वेरी ग्रेशियसली इन्वाइटेड अस टू सेलिब्रेट मदर्स डे टुगेदर और हम लोग ने बहुत ग्रेशियसली एक्सेप्ट भी कर लिया. लेकिन विद द कैवियट कि अगर रूडी की तबीयत खराब हो जाए तो वी वुड गो नॉट गो एट द वेरी लास्ट मिनट. इंडिया के बाहर आपके फ्रेंड्स ही फैमिली हो जाते हैं, तो जब ऐसा कोई इवेंट होता है सो वी ऑल कम टुगेदर टू सेलिब्रेट. तो हमने पॉटलक किया विच मीन्स सब कुछ कुछ खाना बना के लेके आए. उज्जैनी वड़ा पाव ले आई और सोल करी लेके गई. देवांश ने बनाया था एवो टोस्ट और वैशाली ने बनाए थे मफिन्स और रिद्धि इडली और सांभर लेके आई थी. सो ओवरऑल देर वॉज इनफ फूड फॉर एवरी वन और ऑफकोर्स बच्चों के लिए देर वॉज फ्रूट्स. बोथ आर बेबीज हैड द बेस्ट ऑफ देयर टाइम्स. रूडी तो बहुत खेला केसन के सारे टॉयज से, संभा भी राया के साथ भी बहुत खेला और हम लोग के साथ भी बहुत खेला. ही लव्स अ गुड बैकयार्ड. आई थिंक इट्स टाइम वी शुड काइंड ऑफ रेनोवेट आवर बैकयार्ड एज़ वेल. Simba, come. Sit. Simba. Down, down, down. उसके बाद मौसम थोड़ा ख़राब लगने लगा तो वी ऑल डिसाइडेड कि अब इट वाज टाइम फॉर अस टू गो होम. Simba, ek baar karo to. Simba, uh oh, hey. Thank you for watching this video. पता नहीं क्यों इस वीडियो में बोल नहीं पा रहा हूँ कि आई होप यू हैव एंजॉयड इट. लेकिन थैंक यू फॉर बीइंग पार्ट ऑफ दिस जर्नी. सिंस द लास्ट वीडियो वी हैव हैड 20 न्यू सब्सक्राइबर हु हैव जॉइंड अस. थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस इन. आप प्लीज़ हमारे पुराने वीडियोज़ देखिए
और आई होप यू गाइस लाइक इट, और अगर आप पुराने सब्सक्राइबर हैं तो थैंक यू फॉर बीइंग पार्ट ऑफ दिस जर्नी. अंटिल नेक्स्ट वीडियो, प्लीज टेक केयर, सी यू.